हेलो दोस्तों, मेरा नाम है बिल्ट। आप देख रहे हो गुरुजी चैनल। क्योंकि आज आपको बताने वाले रिबोटेक चार्जर के बारे में, क्योंकि बहुत सारे हमको कॉल मैसेज किया था तो रिबोटेक चार्जर के बारे में बताइए। तो चलिए आज आपको पास लेके आए रिबोटेक चार्जर। क्योंकि मेरा पास जो चार्जर है रिबोटेक चार्जर, जो हाई क्वालिटी या लो क्वालिटी, क्योंकि इसमें हाई क्वालिटी क्या है लो क्वालिटी में क्या है, आज इसको दोनों में बताएंगे। तो चलिए, एक ही कंपनी है रिबोटेक, क्योंकि दोनों कंपनी सेम है तो इसमें लो और हाई किया हुआ है। तो चलिए पहले हम उसको हाई का, आपको जो हाई का है उसके लिए बताएंगे। क्योंकि हाई क्वालिटी में आपको 2.4A जो आपको SSC 224 जो आपको मॉडल डबल जैक वाला जो दे रहा है, इसमें जो डबल जैक है इसमें एक तो 2.4A और एक तो 2.2A जेटा दोनों एक साथ चार्ज कर सकते हैं। क्योंकि इसमें एक इनपुट में निकलेगा 1.2A और एक आउटपुट में निकलेगा 2.4A। मतलब एक हाई और एक लो दोनों एक साथ इसमें मिलेगा। और इसमें जो लो क्वालिटी है सिर्फ एक ही चीज़ मिलेगा 1.2A। मतलब इसमें जो सिर्फ सिंगल जैक है, सिंगल जैक में आपको 1.2A जो SC 221, इसमें जो चार्जर जो डाटा केबल है इसमें 1.2 का डाटा केबल भी है और 1.2A चार्जर है। और इसमें दिया हुआ है 2.4A डाटा केबल और 2.4A चार्जर। मैंने दोनों का अलग अलग, क्योंकि इसमें जो है इसमें आपको दिखाएंगे, इसमें जो आउटपुट इनपुट जो निकल रहा है इसमें एक तो निकलेगा आपको 1.2A और एक तो 2.4A। तो दोनों में आप देख रहे हैं यहाँ पर दोनों ऑप्शन दिया हुआ है कि क्योंकि एक 2.4 है और एक तो 1.2 है। इसमें जो इसके साथ जो केबल भी दे रहा है, क्योंकि केबल के जो है 2.4A केबल दे रहा, मतलब हाई स्पीड का चार्ज केबल दे रहा है इसमें। तो लो क्वालिटी इसमें आपको पूरा डिटेल्स रहेगा इसमें लो क्वालिटी कौन सा है। क्योंकि इसमें जो प्राइस मनी है इसमें ज़्यादा डिफरेंस नहीं है, 30-40 रुपया का डिफरेंस है। क्योंकि इसमें डबल जैक वाला 30 सिंगल में जो दाम है उससे अच्छा 30-40 का डिफरेंस है। क्योंकि इसमें जो CA 224 जो US X200 जो दे रहा, इसमें बहुत बढ़िया इसका चार्ज है, फास्ट चार्जिंग होगा। क्योंकि इसमें मार्केट प्राइस से 30-40 रुपये ज़्यादा है, क्योंकि 1.2 से ज़्यादा। और इसमें जो प्रोसेसर जो है 224 और इसमें जो क्वालिटी किया है अच्छा क्वालिटी है। क्योंकि इसमें दोनों एक साथ भी चार्ज कर सकते हैं, थोड़ा सा डाउन लो हो जाएगा क्योंकि आप दोनों में एक एक करके लगाएंगे तभी आप अच्छा खासा चार्ज व बैटरी बैकअप आपको मिल सकता है। तो चलिए दोस्तों, मेरा वीडियो अच्छा लगा तो सब्सक्राइब करते भूलना।